हेलो फ्रेंड्स, यह है मेरे पास हीरो कंपनी का पैशन प्रो बाइक BS4 है, न्यू मॉडल है दोस्तों। इसमें इसका देख रहे हैं यहाँ पे इसका जो है सो स्टीयरिंग जाम हो गया, ऐसे देखिए रुक गया आप यहाँ पे। तो इसमें दोस्तों इसका स्टीयरिंग का काम है, इसको हैंडल खोलना पड़ेगा, हैंडल भी बोलते हैं इसको यहाँ से। इसके लिए दोस्तों हमको यहाँ से 17 नंबर का यहाँ पे रिंग स्पिनर लगेगा इस नट को खोलने के लिए, और फिर यहाँ पे दोस्तों 32 नंबर का रिंग स्पिनर लगेगा इस नट को खोलने के लिए। दोस्तों चलिए हम वीडियो का आपको हैंडल खोल करके स्टीयरिंग खोल करके आपको हम बतला रहे हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका मैंने ऊपर वाला जो पोजीशन था हैंडल का ये मैंने खोल लिया है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कितना जाम घूम रहा है ये स्टीयरिंग। इसको इस नट को खोलना पड़ेगा, इसको हम खोल करके आपको दिखला रहे हैं। इसमें कितना जंग लग गया है आप यहाँ पे देख सकते हैं, बॉल वगैरह कितना घिस चुका है यहाँ पे। इसका दोस्तों ये जो है स्टीयरिंग कोइन किट जिसको हम बोल्डेसर बोलते हैं, ये दोस्तों इसका चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए दगी दगी सा हो गया है, यहाँ पे दोस्तों टोटल घिस चुका है, जंग लग गया है कितना जंग। अगर दोस्तों स्टीयरिंग में कोई प्रॉब्लम आए, हैंडल में कोई प्रॉब्लम आए तो आप जल्दी मैकेनिक के पास जा करके उसको चेकअप करवाइए, क्योंकि ये ग्रीस के कारण दोस्तों इसका बोल्डेसर ख़राब हुआ था। आप यहाँ पे देख रहे हैं ज़रा से भी ग्रीस नहीं है हैंडल में। अब जब भी सर्विस में जाए तो हैंडल को ग्रीसिंग ज़रूर करवाएँ। दोस्तों स्टीयरिंग कोइन किट निकालने के लिए आपको इस तरह का एक ठो एक्सल चाहिए और ये एक ठो हैमर चाहिए। ये ऊपर वाला स्टीयरिंग। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं हीरो कंपनी का जेन्युइन स्टीयरिंग कोइन किट है। इसका 380 रुपया प्राइस है, 380 रुपीज़ इसका प्राइस है दोस्तों। इसमें टोटल 4 ठो स्टीयरिंग कोइन किट आ जाता है बोल्डेसर। आपको हम इसको खोल करके दिखला रहे हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे 4 ठो टोटल बोल्डेसर आ जाता है। इसमें दोस्तों ये 2 ठो यहाँ पे लगता है, एक ऐसे लग जाएगा, इसमें एक ऐसे लग जाएगा यहाँ पे दोस्तों। इसको कैसे फिट करना है ये भी आप लोगों को हम बतलाएंगे। और ये 2 ठो जो बाकी बच जाता है, इसमें देखिए एक में बड़ा होल है, ये आपको टी में लग जाएगा नीचे। यहाँ पे दोस्तों इसका हम बोल्डेसर निकाल लिए हैं। इसमें यहाँ पे इसको ये वाला जो इसमें ऐसे आ जाएगा, फिर इसको फिट करके फिर इसको ऊपर से इसमें ऐसे लगाएंगे दोस्तों। यहाँ पे आप देख रहे हैं इस तरह से फिट होगा बोल्डेसर। ये आपको हम फटाफट से फिट करके बतला रहे हैं। और इसमें ये इसका जो है गोली आ जाता है, इसमें इस तरह का जाल बना रहता है, इसमें गोली रहता है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों स्टीयरिंग कोइन किट बिना हम इसका जो टूल्स आता है स्पेशल स्टीयरिंग कोइन किट फिट करने के लिए, बिना उस टूल्स के कैसे हम स्टीयरिंग कोइन किट फिट करें कंपनी जैसा। इस तरह का दोस्तों आपको एक ठो एक्सल लेना है। ये पैशन प्रो बाइक का फ्रंट वाला एक्सल है। और इस तरह का एक ठो ये मेरे पास 6203 बैरिंग है दोस्तों। इसको इसमें ऐसे फिट कर लेना है यहाँ पे, और इसको दोस्तों ऐसे डाल देना है नीचे से। देखिए प्रॉपरली बैठ गया यहाँ पे। और दोस्तों ऊपर से 6301 मेरे पास ये बैरिंग है, इसको ऐसे रख देना है। देखिए दोस्तों ये 2 ठो मैंने बैरिंग दिए हैं यहाँ पे, और ये 19 नंबर का नट है। इस नट को आस्ते आस्ते टाइट करेंगे दोस्तों। तो इसको हम आस्ते आस्ते टाइट करेंगे तो ये स्टीयरिंग कोइन किट बिल्कुल फिट हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों देखिए मेरा बिल्कुल फिट हो गया है स्टीयरिंग कोइन किट। इस तरह से दोस्तों आप स्टीयरिंग कोइन किट फिट कर सकते हैं दोस्तों। इस पे हैमर नहीं चलाना है दोस्तों। ये स्टीयरिंग कोइन किट बोल्डेसर मेरा बिल्कुल फिट हो गया है, कंपनी जैसा फिट हो गया दोस्तों। अब हम इसको खोल लेंगे, ये फ्रंट एक्सल को खोल करके बाहर निकाल लेंगे दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा स्टीयरिंग कोइन किट बिल्कुल फिट हो गया है। हैमर चलाने से दोस्तों यहाँ पे दाग वगैरह आने का चांसेस बढ़ जाता है, फूट भी सकता है दोस्तों। देखिए नीचे वाला जो स्टीयरिंग कोइन किट है ये भी मेरा बिल्कुल फिट हो गया है।
इस पर जब भी दोस्तों आप स्टीयरिंग कॉइन किट फिट करें तो बिना हैमर के फिट करें दोस्तों। इसी तरीके से अगर आपके पास स्टीयरिंग कॉइन किट फिट करने के लिए टूल्स नहीं है तो आप फ्रंट एक्सल से भी फिट कर सकते हैं। हाँ तो दोस्तों इसको हम साफ़ कर लेंगे अच्छा से, इसमें डस्ट वगैरह लगा होगा। दोस्तों यहाँ पे इसमें हल्का सा ग्रीस लगा देंगे। और ये है दोस्तों, यहाँ पे देख रहे हैं ये जाल में बॉल बिछा हुआ रहता है हीरो का कंपनी में दोस्तों। हीरो और यामाहा में इसी तरीके से बॉल आता है दोस्तों स्टीयरिंग का। हल्का सा ग्रीस लगा देंगे यहाँ पे। दोस्तों अब हम इसको इसमें टी फिट करेंगे दोस्तों। ये आ गया ऊपर वाला वेल्डेसर है, ये इसमें से डाल देना है। ये इसका नट आ जाता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों फटाफट से हम टोटल पार्ट को अब फिट कर लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अब आप देख रहे हैं यहाँ पे मेरा स्टीयरिंग जो है बिल्कुल फ्री हो गया। हैंडल यहाँ पे आप देख रहे हैं, पहले बीच में रुक जाता था हैंडल, ये वैसे घूम रहा है दोस्तों, बिल्कुल नया जैसा हो गया। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मैंने टोटल पार्ट को फिट कर लिए हैं। अगर स्टीयरिंग के रिलेटिव या हैंडल के रिलेटिव कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं।